चलो आज हम कॉल लगाते हैं। पहले किसे लगा जाए? कैट को लगाया जाए। कॉल जा रहा है, फोन उठाएंगे कि नहीं? फोन उठा लिया है। देखते हैं कि आवाज कितनी। डिस्कनेक्ट। अब दूसरा कॉल करते हैं हम किसी और को। शिप को किया जाए। कॉल रिंग जा रही है, फोन पिक नहीं हुआ है। पिक हो गया है कॉल। वाओ। अब कॉल हम इन्हें नहीं करेंगे। नहीं नहीं, इन्हें भी नहीं, बिल्कुल नहीं, इनको नहीं। ये ब्रानो लाइन पे। वो कॉल होगा, लाइन की आवाज से डर मुझे पहले ही लग रहा है। ओ माय गॉड।